गुड मॉर्निंग दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम आपको टावर बॉक्स को रिपेयरिंग करके दिखाएंगे। तो ये देखिए, ये हमारा टावर बॉक्स का एसडी कार्ड चालू है। ये देखिए, तो आपको इसका साउंड सुनाते हैं, इसमें किस तरह का साउंड दे रहा है। तो वॉल्यूम को बढ़ाते हैं पहले। इसमें हमारा साउंड, इसका आगे का स्पीकर का साउंड अच्छा है। बेस जो है हमारा, वो बेस अच्छी तरह से बज नहीं रहा है, इसका बेस का प्रॉब्लम है। तो चलिए इसे खोलते हैं और देखते हैं किसके चलते इसमें हमारा बेस में साउंड नहीं दे रहा है। तो पहले इसे हम खोल लेते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाएंगे। तो पहले इसे खोल लेते हैं। इसे हमने खोल लिया है और इस जगह पर हमारा एक ट्रांसफार्मर लगा हुआ है 12012 का, और इसमें हमारा कोई भी वायर का कनेक्शन टूटा हुआ नहीं है। ये देखिए। तो चलिए आपको इसका आईसी दिखाते हैं। तो चलिए इसे इस तरह से घुमाते हैं। ये देखिए, इसमें हमारा 2030 का आईसी लगा हुआ है, 4 गो, 2 ट्विटर का है और 2 बेस का लगा हुआ है। तो इस तरफ का हमारा 2 बेस का है। तो ये देखिए, इसमें आईसी हमारा कोई भी आईसी फटा हुआ नहीं है दोनों में। तो चलिए इसका वोल्टेज चेक करते हैं आईसी में, कि आईसी में वोल्टेज पहुंच रहा है या नहीं। तो चलिए आपको मल्टीमीटर से चेक करके दिखाते हैं। तो पहले इसे इस तरह से घुमा लेते हैं। इस जगह पर से हम एक ग्राउंड ले लेते हैं, मल्टीमीटर का नेगेटिव पॉइंट को इस जगह पर जोड़ेंगे। तो पहले इस जगह पर हम एक वायर को सोल्डिंग कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाएंगे। ये देखिए, मल्टीमीटर का नेगेटिव पॉइंट को हम इस तरह से जोड़ दिए हैं इस जगह पर ग्राउंड में। तो चलिए मल्टीमीटर को 200 की रेंज पर सेट करते हैं, डीसी के 200 की रेंज पर, और देखते हैं आईसी में वोल्टेज पहुँच रहा है या नहीं। तो चलिए इसे ऐसी सप्लाई देते हैं। ये देखिए, इसमें हमारा एसडी कार्ड चालू हो गया है और थोड़ा थोड़ा साउंड भी आ रहा है। चलिए थोड़ा साउंड घटा देते हैं पहले। चलिए आपको चेक करके दिखाते हैं इसमें हमारा कितना वोल्ट दे रहा है। तो इस जगह पर हमारा 2 कैपेसिटर लगा हुआ है 25 वोल्ट का। तो ये वाला कैपेसिटर है। ये देखिए, इस जगह पर हमारा 10 वोल्ट तक आ रहा है। चलिए इस जगह पर देखते हैं। ये देखिए, इसमें भी हमारा वोल्टेज पहुंच रहा है। और इस जगह से इस जगह पर एक जम्पर दिया हुआ है आईसी में। ये देखिए, इसमें हमारा बेस का जो आईसी है, इसमें भी वोल्टेज पहुंच रहा है। चलिए दूसरा आईसी में देखते हैं। ये देखिए, इसमें भी 10 वोल्ट तक आ रहा है। चलिए उसके आगे देखते हैं। ये देखिए, इसमें भी हमारा ट्विटर में भी 10 वोल्ट तक आ रहा है, और इस आईसी में भी 10 वोल्ट आ रहा है। ये देखिए, फिर भी इसमें से साउंड हमारा क्लियर नहीं आ रहा है। क्या कारण है, किसके चलते इसमें से हमारा साउंड नहीं आ रहा है। तो आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं है, आपको एक स्क्रू ड्राइवर ले लेना है और आपको इसे टच करके देखना है। अगर इसमें से साउंड आएगा, होने से आपका जो आईसी है वो सही है। अगर इसमें से साउंड नहीं आएगा, होने से जो आपका आईसी है वो ख़राब होगा। तो चलिए आपको चेक करके दिखाते हैं। तो इसमें हम इस जगह पर टच करेंगे। ये देखिए, इस जगह पर हमारा बेस में साउंड आ रहा है। चलिए दूसरा आईसी में देखते हैं। ये देखिए, इसमें थोड़ा थोड़ा आ रहा है। चलिए इस तरफ देखते हैं। ये दोनों ट्विटर का है। ये देखिए, इसमें टच करने पर आ रहा है। ये देखिए, इसमें हमारा थोड़ा छड़ के आ रहा है। ये देखिए, और इसमें हमारा क्लियर ही साउंड आ रहा है। ये देखिए, मतलब कि ये आईसी है, ये वाला आईसी हमारा ख़राब है, इसके चलते इसमें से हमारा बेस में क्लियर साउंड नहीं आ रहा है। तो चलिए इस आईसी को चेंज करके देखते हैं कि इसमें हमारा बेस में क्लियर साउंड आ रहा है या नहीं। तो चलिए इस आईसी को खोलते हैं। तो पहले इसे हम खोल लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाएंगे। ये देखिए, हमने आईसी को बाहर निकाल लिया है। तो चलिए दूसरा आईसी लगाते हैं।
तो चलिए इसको इस आईसी को लगाते हैं। ये भी हमारा 2030 का आईसी है। ये देखिए इसका आईसी नंबर। तो चलिए इसे इसमें सेट करते हैं। पहले इसे सेट कर लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाएंगे। ये देखिए इसमें मैंने आईसी को सोल्डिंग कर लिया है। तो चलिए इसे चेक करते हैं और देखते हैं इसमें किस तरह का साउंड दे रहा है। तो चलिए इसे एसी सप्लाई देते हैं। Play by USB ये drive. देखिए हमारा स्पीकर चालू हो गया है। ये देखिए इसमें हमारा ट्विटर अच्छा बज रहा है, फिर भी इसमें बेस का साउंड अच्छा नहीं आ रहा है। तो चलिए इस तरफ का दूसरा आईसी को भी चेंज करके देखते हैं, फिर भी साउंड क्लियर नहीं होगा तो इस तरफ देखेंगे। तो पहले इसे देख लेते हैं, मतलब चेंज कर लेते हैं आईसी को। ये देखिए हमने आईसी को बाहर निकाल लिया है। तो चलिए इसमें दूसरा आईसी लगाते हैं। तो चलिए इस आईसी को सेट कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको फिर से बजा के दिखाएंगे। तो पहले इसे सेट कर लेते हैं। ये देखिए हमने दोनों आईसी को सेट कर लिया है। ये देखिए ये दोनों पुराना आईसी है। तो चलिए आपको बजा के दिखाते हैं। अब देखते हैं इसमें हमारा किस तरह का साउंड आ रहा है। तो चलिए इसे एसी सप्लाई देते हैं। ये देखिए हमारा एसडी कार्ड चालू हो गया है और अभी इसमें बेस का जो साउंड है वो क्लियर आ रहा है। तो पहले इसे सेट कर लेते हैं, उसके बाद फिर से हम आपको बजा के दिखाएंगे। तो पहले इसे सेट कर लेते हैं। ये देखिए इसे हमने सेट कर लिया है। तो चलिए आपको बजा के दिखाते हैं। ये देखिए हमारे यूएसबी किट में लाइट आ गया है और पेन ड्राइव भी चालू हो गया है। ये देखिए अभी हमारा बेस में साउंड बहुत अच्छा क्लियर साउंड आ रहा है। पहले बेर का आवाज़ बेर का साउंड दे रहा था। ये देखिए अब इसमें क्लियर साउंड आ रहा है। ये दोनों आईसी ख़राब हो गया था, इसके चलते इसमें से हमारा साउंड बेस में साउंड क्लियर नहीं दे रहा था। एक आईसी थोड़ा सा ठीक था, फिर भी इसमें से थोड़ा सा लोड देने पर इसका जो आवाज़ था वो दब जा रहा था। तो अभी हमारा इसका साउंड क्लियर आ रहा है। ये देखिए इसका साउंड। चलिए आपको इसका बेस का साउंड सुनाते हैं। गाना को हमने थोड़ा सा पार कर दिया है। ये देखिए इसका बेस का साउंड। इस मौसम में प्यास है, पहले प्यार का। ये देखिए अभी हमारे इसमें बेस का साउंड क्लियर आ रहा है। आईसी के दोनों आईसी ख़राब होने के चलते इसमें हमारे बेस का साउंड क्लियर नहीं आ रहा था। तो आप इस तरह के प्रॉब्लम को बहुत आसान तरीके से ठीक कर सकते हैं। तो चलिए इसे ऑफ कर देते हैं।